पंकज साहिब रॉयल टेलर में आपका स्वागत है। इसी तरह की रिपेयरिंग के लिए ऐसे थैली ली जाती है, फिर इसको ऐसे किया जाता है। ये जींस पैंट की थैली है, जैसे मोहरी कटती है ना, मोहरी के नीचे की ये वाली थैली है ये। इसको ऐसे खोलते हैं, देखो खोल लेते हैं, ऐसे करके खोलते इससे खुल जाती है। खुलने के बाद इसको ऐसे देखो, ऐसे होती पैंट। ये पैंट है, ये पैंट के बाद में ये ऐसी पैंट हो जाती है, पहनने के लायक नहीं रहती है। तो हमारे जैसे टेलर इसको रिपेयरिंग कर देते हैं और फिर ये पहनने के लायक हो जाती है। ऐसी हो जाती है, पता ही नहीं लगता है रफ्फू के बाद में